अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। तो गाइस आप लोग मेरी गुड़िया को देख सकते हैं, वो अपने किचन के पास खड़ी भी। और आज हम लोग बनाना सीखेंगे फ्राइड एग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डॉली के किचन से। पहले हम डालेंगे तेल। और आप सोच रहे होंगे इस तेल का कलर पानी जैसा क्यों है। तो ये दुबई का तेल है ना, तो इसका कलर चेंज है। तो गाइस अब हम अपना डालेंगे एग। चलो जी, अब हम डालेंगे थोड़ी सी, ताकि चाट मसाला भी आ जाए ना, एग में थोड़ा स्पाइसी भी हो जाए। डन। अब हम डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट। देन अब हम गैस को ऑन रख देंगे। अब हम इसे पकने देंगे। जब तक ये पकड़ा है। तो गाइस अगर आप मेरी गुड़िया की आंख में थोड़ा सा गौर करेंगे ना, तो उस गुड़िया की आंख पीली हुई है। क्या है गाइस, इसने ना बहुत ज़्यादा फ़ोन चला लिया था, इसीलिए इसकी आंख ऐसी हो गई। आप भी ज़्यादा फ़ोन मत चलाइए कीजिए, आप ज़्यादातर खेला कीजिए। आपको पता है बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं, जैसे बास्केटबॉल। और ओह, हम तो भूल ही गए हमारा खाना। एग तो बिल्कुल फ्राइड हो चुका है, देखिए। चलो गुड़िया, आप खा के बताओ। ये तो बहुत मजा है। ये तो इतना मजा है, मैं तो एग पे ही लुट गई। इतना अच्छा है ये एग। वाह गुड़िया, पहली बार तुमने मेरे खाने की तारीफ की है। मुझे पता है, क्योंकि मुझे फ्राइड एग खाना बहुत पसंद है। इसकी मिर्ची, इसका सब कुछ इतना अच्छा है ना गाइस, ऐसा लगता है मेरी दोस्त कुक है। तो सच में गाइस आप भी ट्राई कीजिए ये रेसिपी। अगर आपको मेरा आज का ब्लॉग अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।